नमस्कार दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको खांसी को जड़ से खत्म करने के कुछ उपाय बताएंगे जिनको यदि आप करते हैं तो आप अपनी खांसी से हमेशा के लिए छुटकारा पा सकते हैं। दोस्तों, खांसी गले का रोग है जो छाती में जमा कफ, फेफड़ों, सांस की नली और गले में इन्फेक्शन के कारण होती है। छाती और सांस से संबंधित कोई भी रोग हो, खांसी की शिकायत होना आम है। आमतौर पर खांसी दो तरीके की होती है, बलगम वाली खांसी जिसे हम कफ वाली खांसी भी कहते हैं। खांसी को रोकने के लिए बाजार में बहुत से प्रोडक्ट है जिनमें अधिकतर प्रोडक्ट में केमिकल का यूज होता है। इससे हमें रिजल्ट की उम्मीद कम, नुकसान ज्यादा होते हैं और वे काफी महंगी भी आती है। लेकिन दोस्तों, जो देसी इलाज हम आपको बताएंगे आप उसको बहुत कम खर्च में अपने घर पर ही कर सकते हो और अपनी बड़ी से बड़ी खांसी से छुटकारा पा सकते हो, वह भी बहुत आसानी से। दोस्तों, यदि आपको सूखी और कफ वाली खांसी है तो जो देसी नुस्खा हम आपको बताने वाले हैं आप उसको एक बार जरूर अपनाएं, वह अपनी खांसी से छुटकारा पाए। लेकिन दोस्तों, इससे पहले हम जान लेते हैं कि हमको खांसी किस कारण होती है। दोस्तों, जो लोग धूम्रपान ज्यादा करते हैं उनको भी खांसी होना एक आम कारण है। दोस्तों, सर्दी, फ्लू, वायरल इन्फेक्शन, गले में कैंसर, फेफड़ों में कैंसर, धूल मिट्टी के संपर्क में अधिक रहना, टीबी, अस्थमा या कोई गंभीर रोग में प्रभावित होना, यह सभी बीमारियां खांसी का एक मुख्य कारण है। तो अब जान लेते हैं खांसी के इलाज और उनके देसी नुस्खे जिनसे हमको खांसी से छुटकारा मिल सकता है। दोस्तों, सबसे पहली चीज है अदरक। आपको अदरक का एक छोटा टुकड़ा लेना है और उसको कुछ देर चूसना है। दोस्तों, यदि आपको काली खांसी है तो आपको इसके लिए 1 चम्मच अदरक का रस और 1 चम्मच पान का रस मिलाकर शहद या गुड़ इसमें डाल दे। अब इस मिश्रण को थोड़ा थोड़ा गुनगुना करके इसका सेवन करें। कुछ ही मिनटों में खांसी आना बंद हो जाएगी। खांसी जल्दी ठीक करने के लिए यह एक अचूक दवा है। दोस्तों, अनार के रस को गुनगुना करके इसका सेवन करने से भी खांसी दूर होती है। खांसी दूर करने के लिए शहद दवा से भी ज्यादा असरदार है। बच्चों और बड़ों दोनों के लिए ही यह उपाय फायदेमंद है। दिन में 3 बार 1 चम्मच शहद सेवन करने से खांसी ठीक होती है। रात को सोते समय खांसी आती है तो सोने से पहले 1 चम्मच शहद का सेवन कर ले, इससे आपको खांसी आना बंद हो जाएगा। वह आपकी खांसी हमेशा के लिए जल्द ही ठीक हो जाएगी। वह सूखी खांसी से छुटकारा पाने के लिए तुलसी, अदरक और काली मिर्च का काढ़ा बनाकर पिएं। दोस्तों, कैसी लगी आपको वीडियो? अच्छी लगी हो या आपको कोई जानकारी प्राप्त हुई जो आप हमारी वीडियो को लाइक कीजिए और साथ ही साथ वीडियो के नीचे सब्सक्राइब का लाल बटन आ रहा है और पास में घंटा भी आ रहा है, आप उन दोनों को दबा दीजिए जिससे कि आप हमारी और आने वाली वीडियो को सबसे पहले देख सके और उनके माध्यम से फायदा उठा सके। तो दोस्तों, जल्द लौटेंगे एक नई वीडियो साथ, तब तक के लिए नमस्कार।